भगवान की कमजोरी क्या है? पता है किसी को यहां पर भगवान की क्या कमजोरी है? भगवान भक्त को रोते हुए नहीं देख सकते। मैं नहीं कह रही, लिखा गया है। भगवान भक्त को रोते हुए नहीं देख सकते। भगवान कहते हैं, सन्मुख होए जीव मोहे जबहि, पापी से पापी भी एक बार मुझे रोकर पुकार ले, हे नाथ मैं आपका हूं, मैंने लाखों गलतियां करी होगी पर अब मैं आपका हूं। कि सन्मुख होए जीव मोहे जबहि, जन्म कोटि अध नासहि तबहि, मैं जन्मों जन्मों के उसके करोड़ों पाप वहीं नष्ट कर देता हूं, बस वो एक बार मुझे पुकार ले रोकर। ये भगवान की कमजोरी है। तो भगवान